राधा's रेसिपी। आज हम बनाएंगे सॉफ्ट वेनिला कप केक्स, जो बहुत इजी है, बहुत इजी से बन जाती है और बहुत खाने में भी बहुत अच्छे, जो अपने घर के इंग्रेडिएंट से जल्दी बन जाती है। देन लेट्स स्टार्ट द रेसिपी। मैं एक बाउल लूंगी, इसमें मैं 1 कप मैदा लूंगी, बेकिंग पाउडर लूंगी 1 टेबलस्पून, बेकिंग सोडा लूंगी 1/2 टीस्पून, शुगर लूंगी 1/2 कप और मैं इसे चाल लूंगी अच्छे से। मैंने इसे अच्छे से चाल लिया है। चालना बहुत जरूरी है ताकि इसमें लम्स ना रहे। मैं इसमें कर्ड डालूंगी 1/2 कप, इसमें 1/4 कप वाटर डालूंगी। वाटर में धीरे धीरे डालूंगी जितनी ज़रूरत है। चार से 5 मिनट तक फेंटिए लम्स फ्री के लिए। देखिए इसे थोड़ा पानी ऐड करूँगी। बैटर मिक्स कर लिया है। ऐसी कंसिस्टेंसी रहनी चाहिए आपके बैटर की। सी दिस वन। देखिए अभी मैं इसमें लास्ट में वेनिला एसेंस ऐड करूंगी 1/2 टीस्पून। मैं इसे टी कप में बनाऊंगी, डिस्पोजेबल टी कप में। आप इसे ओवन में भी बना सकते हैं, प्री हीट करके 180 डिग्री पे। मैं इसे कढ़ाई में बना रही हूँ। मैंने 10 मिनट इसे प्री हीट किया है। मैंने प्री हीट किया है 10 मिनट से। स्टैंड भी रखा है मैंने यहाँ पे प्री हीट करके। मैंने इसे 4 डिस्पोजेबल कप लिए हैं 3। मैं इसे ऐड करूँगी। इसे कप में फिल करूँगी। कम ही भरना है क्योंकि ये फुल के होएगा। अभी देख सकते हैं। इसे टैप करूंगी। टैप जरूर कीजिए। इसके ऊपर मैं ड्राई फ्रूट्स डालूंगी चॉप किए हुए। इसे 20 to 25 मिनट्स में स्लो फ्लेम पे पकने दूंगी। इसे 20 to 25 मिनट्स स्लो फ्लेम पे पकने दूंगी। मिनट्स हो चुके हैं, आप देख सकते हैं मेरे कपकेक्स फूल गए हैं। मैं इसे भी खाती हूँ। टूथपिक से मैंने चेक किया है, एकदम क्लीन आया है टूथपिक। Wow, this looks so amazing. देखिए मैं इसे निकालती हूँ। मैंने एक निकाला है, आप देख सकते हैं। बहुत इजी है। आप अपने बच्चों को बना के एनी टाइम खिला सकते हैं। सी दिस। मैं इसे कट करूँगी नाइफ से। कैसा लग रहा है? बहुत इजी है ना रेसिपी। हाँ, और एक बात मुझे और बतानी है। अगर जो नॉन वेजिटेरियन है वो कर्ड के बदले एग्स भी डाल सकते हैं। इसलिए प्रोपोर्शन के लिए 2 एग्स लगेंगे। तो जो नॉन वेजिटेरियन है वो एग डाल सकते हैं, उनको दही डालने की इतनी ज़रूरत नहीं है। जो वेज है वो दही डाल सकते हैं। ओके, सो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी बहुत ईजी है। प्लीज़
लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। थैंक यू।